साउंड इन गोल्ड में आपका स्वागत। देखिए, हमारे पास कल एक व्हाट्सएप आया कि डॉक्टर साहब बुरा नहीं मानना। मैंने कहा क्यों मानेंगे भाई बुरा, मैं देख रहा था क्या लिखा है इसमें। कहा आजकल आप है जो वीडियो के अंदर ये पेट, आँख, नाक, कान, गला नीचे का उसका क्यों नहीं दे रहे हो। उनका भाई कितने दें हम, हमारे 3000 से भी ऊपर वीडियो हो गए हैं जिसके अंदर 80% वीडियो, 70% वीडियो सेक्स के हैं, बाकी 30% के अंदर पूरे शरीर के हैं। उनको जवाब दिया तो दुनिया में एक सेक्स ही सब कुछ नहीं, और भी हैं, वो भी काम की चीज़ें होती है। उनके बारे में जानकारी मिलना या देना मेरा फर्ज है, लेना आपका काम है। हाँ, तो गाना है वो कौन सा, ये मुनासिफ नहीं आदमी के लिए, छोड़ दे सारी खुशियाँ किसी के लिए, ये मुनासिफ नहीं आदमी के लिए। तो एक ही टोकरे वाली बात मत करो ज़्यादा। हाँ, ये जो अपने भगवान ने बनाया हार्ट, दांत, आँखें, इनका भी ध्यान दो भाई। हाँ, अब मैं अगली दवा जो आपको बता रहा हूँ उसका नाम है पिक्स लिक्विडा। बहुत प्यारी दवा है, छोटी दवा है। छोटी दवा बड़ी गजब की होती है। हाँ, बहुत प्यारी दवा पिक्स लिक्विडा 30 पोटेंसी में बहुत बढ़िया काम करती है। इसका काम देखो आप। पिक्स लिक्विडा औषधि की प्रमुख क्रिया विभिन्न श्लेष्मिक झिल्लियों पर होती है। खांसी, जिन लोगों की खांसी, क्या बताऊं मैं आपको, खांसी 1000 तरह की होती है, लेकिन मैं आपको इतना ही समझाता हूं कि खांसी अगर कोई शरीर में जांचों में खराबी नहीं है और खांसी रुकती नहीं है और खुट ऐसे, मतलब इस तरह की जो खांसी होती है हर 10-20 मिनट में खट 10-20 मिनट में खट, इस तरह की खांसी। ये नहीं कि 3 घंटे तक खांसी नहीं आए फिर आए, नहीं। तो इस तरह की जो खांसी होती है उसकी ये एक खास दवा है पिक्स लिक्विडा। वो ठीक कर देगी कैसी भी खांसी हो। तो इसकी क्रिया जो अपनी श्लेष्मिक झिल्लियाँ हैं गले की, जो फेरिंजाइटिस है, लेरिंजाइटिस है, जिनमें कफ संग्रहित हो जाता है, आदमी खुट करता ही रहता है। जैसे मशीन गन की ऐसे चलती है ना, इस तरह की खांसी, यूँ समझ लो। तो ये खांसी को ठीक करने की अच्छी औषधि है। चर्म रोगों के लक्षणों में भी ये बहुत लाभ करती है। इन्फ्लुएंजा रोग होने के बाद श्वास नलियों में उत्तेजना उत्पन्न होने पर रोग को ठीक करने के लिए पिक्स लिक्विडा औषधि का उपयोग करना चाहिए, जिसके फलस्वरूप रोग ठीक हो जाता है। विभिन्न लक्षणों में पिक्स लिक्विडा औषधि का प्रयोग। इसके अलावा खांसी के अलावा भी ये, हाँ, छाती के लक्षण, चेस्ट के लक्षण, बाईं और तृतीय पंजर पर, ये बाईं और 1, 2 और ये 3, ये तृतीय पंजर हो गया। पंजर का मतलब अस्थि पंजर बोलते हैं ना, तो हड्डी हो गई है यहाँ की। तो बाईं और तृतीय पंजर पर इसकी उपस्थिति की हड्डियों के जोड़ों में एक सीमित स्थान पर दर्द होता है।
यहाँ पे एक सीमित स्थान में दर्द होता है बहुत से रोगियों को, और फेफड़ों में कर्कश ध्वनि और बलगम के साथ खून आता है। इसमें से बदबू आती है, इसका स्वाद बुरा सा लगता है, श्वास नलियों का पुराना सूजन। इस प्रकार के लक्षणों में से यदि कोई भी लक्षण हो तो उसके रोग को ठीक करने के लिए पिक्स लिक्विडा औषधि का प्रयोग करना चाहिए। यानी कि ये खांसी की और फेफड़ों की बहुत प्यारी दवा है। चर्म रोगों के अंदर भी त्वचा कई जगह से फट जाती है, उसमें खुजली मचती है, खुजलाने पर उनमें से खून बहने लगता है। हाथों के पीछे की त्वचा पर फोड़े फुंसियाँ होना, देखो चर्म रोगों को समझने की कोशिश करो कि खुजलाने पर उनमें से खून बहना, हाथों के पीछे की चमड़ी पर फोड़े फुंसी होना, पपड़ीदार घाव होना, त्वचा पर अधिक खुजली होना, इस प्रकार के लक्षण अगर किसी में है तो पिक्स लिक्विडा 30 पोटेंसी दिन में 3 बार 11 दिन ले। काले तरल पदार्थों की लगातार उल्टी होना और इसके साथ ही आमाशय में दर्द होना, इस प्रकार के लक्षणों से पीड़ित रोगी को ठीक करने के लिए पिक्स लिक्विडा बहुत अच्छी दवा है। इस दवा की जो संबंधित दवाइयाँ हैं वो है कार्बो एनिमल्स और टेरिबिन्थिना, यूपीएम। पिक्स लिक्विडा के गुणों में वृद्धि करते हैं। मात्रा इसकी लिखी है डोज। पिक्स लिक्विडा औषधि की पहली शक्ति से 6ठी शक्ति का प्रयोग रोग के लक्षणों को ठीक करने के लिए करना चाहिए। देखिए, जब ये गूगल के अंदर या बुक्स के अंदर जो चीज़ें लिखी गई वो वक्त था 6 पोटेंसी 3 पोटेंसी, है ना, तो वही चीज़ लिखी हुई है। अब आज वक्त बदल गया है और आदमी की दिन भर कचरा खाता रहता है। कभी गुटखा खा लिया, कभी किसी ने क्या दिया वो खा लिया, किसी ने क्या। पहले के लोग क्या खाते थे, एक बात बताओ मैं, साग रोटी खाते थे। सुबह चाय या दूध पीने के बाद पूरे पेट भर साग और रोटी खाते थे। और उनको अगर कोई पास के शहर में जाना होता, सर्दी होती या और होती, गर्मी कोई मौसम होता, हाथ में थैला लेकर के 5-6 किलोमीटर के आसपास का जो भी शहर होता, अरे मैं खुद जाया करता था। मेरे गांव जसवंतगढ़ से सुजानगढ़ 5 किलोमीटर है। तो उस वक़्त ये डंबर रोड नहीं थे, गिट्टी रोड भी नहीं थी, तो सीधा ही तालाब की तरफ से रेत के टिब्बे थे जो उनके अंदर मतलब इतने इतने पाँव घुस जाते थे, झुलस जाते थे। हम यूँ जाते थे जैसे कि पेशाब करने के लिए जाते हैं। गर्मियों के अंदर 8 बजे निकल जाते हम नाश्ता करके और 20-25 मिनट में पहुंच जाते और सब्जी मंडी से जो भी चीज़ लेनी करनी होती लेके, और धूप नहीं बढ़ती उसके पहले टनाटन 11 बजे घर। अब 5 किलोमीटर गए, 5 किलोमीटर आए, आके मुंह धोया, हाथ पांव धोए, तो फिर खाना डट के ही तो खाएंगे। आज का आदमी क्या करता है, अरे वो घर में ही पैदल नहीं चल पाता, बिस्तर पे बैठा ही आवाज देता है 1 गिलास पानी देना। अरे तुम लंगड़े हो गए क्या? खाना खाया, स्टूल पे थाली रखी,
बेटा पोता पोती कोई आके उठा के ले जाएगा, खुद नहीं उठेंगे जनाब, मोबाइल में लगे रहेंगे। नहीं, ये गलत है। अपनी थाली उठा के जहाँ उसका स्थान है, जहाँ से बाई उठा करके साफ करती है, वहाँ रख के आओ। अरे जिस आदमी ने पानी मांग करके पी लिया कि एक गिलास पानी देना, अनजान जगह की बात अलग होती है, अपने घर की बात बता रहा हूँ। तो समझ लो वो गया तेरा के भाव से, वो कुछ नहीं कर सकता। इतने अपने आप को जिसने वीआईपी बनाया है वो तकलीफ़ों में ही गुजरा है। अपने आप को वीआईपी मत बनाओ, अपने आप को मजदूर बनाओ। अगर तुम्हें निरोग रहना है, आदमी की पहचान न कपड़ों से होती है न और कोई चीज़ से होती है, आदमी की पहचान उसकी काबिलियत से होती है। पहले दिन में 10 दफ़े 5 दफ़े साइकिल भी, 5 भाइयों में 6 भाइयों में एक साइकिल थी, हाथ नहीं लगती थी। कोई चीज़ लानी, यो गए बाजार ये ले आए, ये गए बाजार ये ले आए। आज पैदल कोई मेरे को नजर ही नहीं आता, सड़क के ऊपर को चलता हुआ। साइकिलें गायब। एक पान की बोडी एक फरलांग दूर नहीं, बच्चे पान खाने जाएंगे मोटरसाइकिल से। अरे थोड़ा तो समझो। मैं जानता हूँ कि अब बहुत भीड़ भाड़ हो गई सड़क पे, ज़्यादा पैदल चलना कोई मार देगा, टक्कर मार देगा। लेकिन जो एकदम कोई चीज़ पास में ही है, अरे रोटी खा करके थोड़ा अपनी गली के सामने लॉन में 20-30 मिनट टहलने में क्या घटता है। खाना खाया मोबाइल हाथ में, चाय पी मोबाइल हाथ में। अरे ऐसे ऐसे बैठे देखे हैं मैंने जो लेटरिन जाते हैं, जो उनको पता ही नहीं चलता आधी घंटा हो गया, पौन घंटा हो गया, मोबाइल देख रहे हैं। अपने आप को कंट्रोल करो, मोबाइल देखो, हम भी देखते हैं। और हमारा एक टाइम टेबल फिक्स है, रात को 11 सवा 11 बजे जब बंद कर देते हैं, उसके बाद नहीं देखते। क्योंकि हम करें क्या, हमारा काम ऐसा है कि हमें इतना टाइम लगता है। खाना खाते हैं या बाजार जाते हैं, 2 मोबाइल हाथ में रहते हैं और किसी के पीछे बैठ करके जाते हैं। और उस वक़्त किसी का फ़ोन आता है तो बताओ हम कैसे अटेंड करें। उसके अटेंड करने के 2 ही तरीके होते हैं। मोटरसाइकिल वाले को रुकाओ, दोनों में से किस मोबाइल में फ़ोन आया है, और ऊपर से धूप, वो दिखते नहीं अक्सर। और चालू के अंदर देखने की कोशिश करेंगे तो 2 में से एक हाथ में से निकल के गिर गया। तो हम कोई जवाब नहीं देते। लेकिन हम जैसे ही घर पहुंचते हैं, घर पहुंच के हाथ वाथ धो के और खाना बाद में खाएंगे, पहले उसको कहेंगे भाई तुम्हारा मिस कॉल है। हम उस वक़्त है जो बाजार में थे, नहीं उठा पाए, बोलो क्या प्रॉब्लम है। अगर हम ऐसा न करें तो एक अन्याय है। ऐसा न करें तो एक अन्याय है। जो भी कमेंट्स आपको करते हैं, वो आपको सब्सक्राइब करते हैं या न करते हैं, वो उनकी एक दिल की इच्छा है। लेकिन कमेंट्स के अंदर या किसी के व्हाट्सएप में अगर इतना भी लिखा हमें देखने को मिल जाता है कि राम राम, तो हम नीचे लिख देते हैं राम राम। इतनी तो इंसानियत होनी चाहिए आदमी के अंदर।
सामने वाला आदमी ने व्हाट्सएप किया है, 5 मिनट का समय लगाया है, राम राम की है, तो तुम भी राम राम ही करो, ज़्यादा मत और कुछ मत बोलो। उसको जो काम होगा वो लिख देगा। तो ये दैनिक रोज की जो दिनचर्या है आदमी की, आपकी या मेरी, जिसकी भी है, इसके अंदर आप उदार दिल बने, नर्म दिल बने। कोई समय नहीं होता अच्छे काम करने का, कोई वक्त नहीं होता अच्छे काम करने का। किसी भी वक्त कोई कहे कि मेरे को तकलीफ़ है, और हम उस वक्त तकलीफ़ में खुद होते हुए भी हम देख लेते हैं कि हम इसके घर में जा सकते हैं, इतनी ताकत है, तो भाई अभी आए, और जा कर के उसको दे के कोई ना कोई होम्योपैथी की गोली दे दी और अपना यहाँ से मसलते मसलते आके सो गए। उसको नहीं कहते कि हमें भी तकलीफ़ हो रही थी। झूठ मूठ ही आँख बंद करके सो जाते, नहीं उठते, नहीं। अरे ये घंटियाँ अब बजी है, ये मोबाइल अब आए हैं, उस वक़्त कुछ भी नहीं था। बस अड़ोसी पड़ोसी को ये मालूम था कि हम इस कमरे में सोते हैं, तो वो कमरे की खिड़की के पास आके आवाज़ लगाते थे। बस यही एक साधन था, और उसकी आवाज़ हम अगर सुन लेते, न उठें, तो फिर हमारी क्या इंसानियत हुई? कुछ भी नहीं हुई। तो इन चीज़ों का थोड़ा जीवन के अंदर आप लोग ध्यान रखें, तो आपका जीवन सफल होगा। पिक्स लिक्विडा, जिनकी खांसी ठीक नहीं हो रही है, 30 पोटेंसी में ही लें, इससे अधिक पोटेंसी में न लें पिक्स लिक्विडा को, और इसका कोई दुष्प्रभाव नहीं। दुष्प्रभाव जब होता है कि मैंने कह दिया आप 11 दिन ले लें खांसी के लिए, और 11 दिन में आपकी खांसी ठीक हो जाती है, तो आप मुझको याद न करें, और आपको आधा फायदा होता है, पूरा नहीं हो रहा, तो फिर आप मुझको पूछें, मैं निर्णय लेके बताऊंगा कि इसी को कंटिन्यू करना है या 200 पोटेंसी करना। आप अपने मन से कुछ ना करें। आपको 11 दिन कह दिया, उसके बाद बंद करनी है। होम्योपैथिक में ये है, आयुर्वेदिक में भी यही है। हर चिकित्सा पद्धति के अंदर, अभी एलोपैथिक में डॉक्टर आपको दवाई लिखेंगे तो अलग अलग डॉक्टरों की अलग अलग खोपड़ी होती है। कहीं 7 दिन की लिख देंगे, कहीं 10 दिन की लिखेंगे। जो लोकल मरीज हैं, जो बाहर से मरीज आते हैं, तो उनको वो 15 दिन की दवाई या 1 महीने की दवाई लेते हैं। वो बिल्कुल सही करते हैं। अगर बाहर से रोगी आया है, पुराना रोग है, और उसको तुम 7 दिन बाद फिर बुला रहे हो, तो एक जगह से दूसरी जगह जाने में, आने में, अरे पता नहीं वो टैक्सी में आया है, जीप के पीछे लटक के आया है, रोडवेज की बसों में धक्का खाते आया है, कैसे ही कैसे तुम्हारे द्वार तक पहुंचा है। तो इन सब बातों का चिकित्सक को ध्यान रखना चाहिए। और जब देखने का समय 8 बजे ख़त्म हो जाता है, अगर 4 रोगी बैठे हैं, उनको देख लेना चाहिए। अरे 10 मिनट में कुछ भी नहीं घिसता, और तुमने कह दिया, भाई हमारा कंपाउंडर ने कह दिया डॉक्टर साहब का टाइम हो गया, आप लोग कल आओ, ये कोई बात हुई? 2 घंटे से बेचारे बैठे हैं। तो हालांकि ऐसे नहीं होता है, मैं कभी किसी की बुराई नहीं करता, अच्छाई भी ज़्यादा नहीं करता, मैं होती है वही बात कहता हूँ। अरे कोई हजारों में एक ऐसा होता है डॉक्टर, जो 2-4 रोगी बैठे हैं तो उनको छोड़ता है। मैं उनको कोटि कोटि धन्यवाद देता हूँ डॉक्टरों को कि वो उनको देख लेते हैं। 15 मिनट ज़्यादा सही, कम सही, मैं उनको धन्यवाद देता हूँ। ये एक डॉक्टर
भगवान के रूप में होता है और बड़ी उम्मीद लगा करके रोगी उसके पास आता है। उसकी उम्मीद के टुकड़े मत करो। उसकी उम्मीद के टुकड़े अगर सड़क पे बिखर गए ना तो तबाही ला देंगे, सैलाब ला देंगे, सबको बर्बाद कर देंगे। उसका दिल मत तोड़ो, किसी का भी दिल मत तोड़ो। इस संसार के अंदर इसके अलावा और कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। आँख पसार के देखो क्या हो रहा है। मस्त रहो, अपने आप को मस्त बनाओ, निरोग बनाओ। और जितने तरीके निरोग बनाने के, मस्त रहने के, और जितने तरीके पर उपकार के, परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधिकाई। अरे तुमको हर काम के अंदर आगे रहना चाहिए, पीछे क्यों रहो? आगे रहो और हमेशा ही आगे रहोगे। ये 77 साल का बूढ़ा तुमको आज कह रहा है कि आगे, आयुर्वेद में पहला श्लोक है, चरिवेति चरिवेति चरिवेति, के आगे बढ़ते ही रहो, बढ़ते ही रहो, बढ़ते ही रहो। पीछे मुड़ के बुज़दिल देखते हैं, बहादुर नहीं देखते। दोस्तों खुश रहो। हाँ।